बंधुगण नमस्कार। काश विषय कहबी। काश दुई प्रकार, गोटे शुष्क काश अन्यटी ओदा काश। शुष्क काश तीनोटी मेडिसिन कहबी। मुख्य मेडिसिन गोटे है ब्रायनिया। ब्रायनिया एल्पर 30 पावर को आप बारंबार खाइबे 3 थर अति कम दिनक। एवं यार सिम्पटम होची जितेबले रोगी काशिब छाती को एमती धरिब एवं ब्रायनिया रोगी अधिक पानी पीए। स्पंजिया टोस्टा अन्य एक औषध सेठी जितेबले काश हेब रोगी ताकू लागिब करत काठ भितर जाए सेमती तार श्वास प्रश्वास सेमती शब्द हुए। अन्यटी होची रूमैक्स। रूमैक्स रोगी सामान्य थंडा सही पारे नहीं, से सब बेले घोड़े हेबाकू चाहे एवं एपरिक शोला बेले ता मुंड को मध्य ढांकी दिए। बंधुगण यदि सब्सक्राइब करना मोर यही होम्योपैथी इन ओडिया चैनल को ताले सब्सक्राइब करंतु, लाइक दियंतु।